मॉर्निंग बच्चों, प्रिय बच्चों, अब हम एक खेल खेलते हैं। टुडे इज आवर लेटर पी, साउंड ऑफ पी लेटर पे। तो मैं कुछ वर्ड्स बोल रही हूँ जिसमें आपको पी की साउंड सुनाई दे तो इस स्पून को प्लेट से 2 टाइम ऐसे बजाना है। अगर पी की साउंड सुनाई नहीं दे तो वहीं रखे रहने देना है। चलो नाउ देन स्टार्ट। पेन, पोट, एप्पल, बैट, पापा, पैट, कैट, ड्रम, पाव, पेंसिल, एलिफेंट, फिश, पोट, पोड, डॉग, ग्रल, हैंड, पोल, पुअर, पुल, पंप, पेन, अम्ब्रेला, नोज, लेमन, ऑनियन, peacock, pigeon, parrot, punch, river. Thank you.